अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू शाह's किचन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी विंटर स्पेशल अलसी की पिन्नियाँ, और आप मेरी रेसिपी स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। और अगर मेरी वॉइस वीडियो में आगे पीछे हो जाए तो आप लोग मेरी वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग अलसी की पिन्नियाँ। तो सबसे पहले मैं आपको अलसी की पिन्नियाँ बनाने में जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ होंगे वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। तो यहाँ पे हम ले लेंगे अलसी, यहाँ पे हम बादाम ले लेंगे, अखरोट ले लेंगे, काजू ले लेंगे और पिस्ता ले लेंगे, और यहाँ पे हम ड्राई रोस्टेड चना भी लेंगे, और यहाँ पे हम खोपरा ले लेंगे, किशमिश ऐड कर लेंगे, और हम यहाँ पे वाइट तिल भी लेंगे, और यहाँ पे हम गुड़ भी लेंगे, और यहाँ पे हम 1 कप व्हीट फ्लावर आटा लेंगे जो हम घर में रोटियाँ बनाते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम अलसी की पिन्नी बनाना। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अलसी को हम रोस्ट कर लेंगे एंड देन उसको हम ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। उसके बाद हम पैन में 1/2 कप ऑयल डालेंगे, असली देसी घी। देन जो हमने व्हीट फ्लावर लिया था 1 कप वो इसमें ऐड कर देंगे और उसको अच्छी तरह हम रोस्ट कर लेंगे। अब जो हमने व्हीट फ्लावर रोस्ट किया था उसमें हम अलसी शामिल कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे गुड़ का पानी तैयार कर लेंगे जो हमें अलसी की पिन्नियों में ऐड करना है। 1 कप ऑफ हम गुड़ ले लेंगे और 1 कप ही पानी ले लेंगे। गुड़ का पानी तैयार होने के बाद जितने भी हमारे इंग्रेडिएंट्स थे ड्राई फ्रूट के, उनको हम ग्राइंडर में ग्राइंड कर देंगे और पैन में डाल के इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से स्पैचुला की मदद से। देन हमने जो इसमें गुड़ का जो पानी तैयार किया था उसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। और उसके बाद हम वाइट तिल, किशमिश और खोपरा ऐड कर देंगे। तीनों ड्राई फ्रूट इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने के बाद हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। देन हम हाथों की मदद से अलसी की पिन्नियाँ बना लेंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारी बनके अलसी की पिन्नियाँ तैयार हो चुकी हैं। आप लोग ज़रूर तैयार करें, ट्राई ज़रूर करें, क्योंकि विंटर स्पेशल है और विंटर में बहुत अच्छी होती है, बहुत ज़बरदस्त होती है और ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी होती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।